तो दोस्तों अपना ये वीडियो है सेकंड वाला, सेकंड पार्ट इसका। जो आवाज़ आती है किट आती रही है आवाज़, इस अपन ने खोले थे हेड के, इसके वाल बैंड हैंगे, इसका टैपेट लूज रह रहे थे और टाइट नहीं हो पा रहे थे, इसके वाल बैंड हो चुके हैं। जैसे आप देख रहे हैं एक वाल काला है पूरा, पेट्रोल अंदर टैंकर पी रही है। ये अपन हेड के वाल अपन डालेंगे कंपनी के, ठीक है। और जैसे रॉकर वगैरह सेट करे थे अपन ने, सेटिंग क्या सेट नहीं हो पाई थी पूरी, अब तो सेट कर दी, टाइट कर दिए थे। रॉकर उसके अच्छे हैंगे, बैरिंग भी सही है उसके। ये सेकंड वाला भी सही है इसका, आप देख लो। ये आपने फर्स्ट वीडियो देखा होगा तो सुने हो गया आपने आवाज़ किट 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 कर आ रही थी आवाज़। तो इसकी कैम साफ्ट वगैरह भी सही साइड हैगी। तो इससे अपन हेड के वॉल कंपनी की डाल देंगे, ठीक है दोस्तों। ये वॉल है जो कंपनी की डाल देंगे। इसका नेक्स्ट पार्ट मिलते हैं समझ से अपन। आप लोग चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि आपको अपडेट की जानकारी मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।